बढ़ते हैं कहानी के दूसरे रुख की तरफ, हाइपरथायरॉयडिज्म। यहाँ मामला बिल्कुल उलट है और जिस्म का इंजन बहुत ज़्यादा तेज़ चल रहा होता है। ये हाइपोथायरॉयडिज्म से बिल्कुल उलट है। इसमें थायरॉयड गुदूद बहुत ज़्यादा हार्मोन्स बनाने लगता है, जिसकी वजह से जिस्म जैसे एक ओवरड्राइव मोड में चला जाता है। इसके अलामात में दिल की धड़कन का तेज़ होना, घबराहट और बेचैनी, अचानक वज़न में कमी, गर्मी का बर्दाश्त ना होना और पसीना ज़्यादा आना शामिल हैं।